ये कोई साधारण पक्षी नहीं, पूरा डायनासोर लगता है। इसका नाम है शूबिल और इसकी आंखें इतनी डरावनी हैं कि लोग इसे देखकर घबरा जाते हैं। इसकी विशाल चोंच इतनी ताकतवर होती है कि ये बड़े सांप और मछलियों को भी निगल सकता है। सबसे क्रीपी बात, ये कई मिनट तक बिना हिले बस आपको घूरता रहता है। जब ये अपने पंख फैलाता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई प्री हिस्टोरिक मॉन्स्टर सामने खड़ा हो, और इसकी आवाज बंदूक की गोली जैसी सुनाई देती है। सोचो, अगर रात के अंधेरे में ये अचानक आपके सामने आ जाए तो क्या आप भागोगे या वीडियो बनाओगे?